ये अपने पास 24 इंच की एक सैमसंग की एलसीडी आई बनने के लिए। इसको हमने चेक किया, पावर सप्लाई इसकी सही थी। ये लगी एलसीडी की पावर सप्लाई, ये सही थी। इसका ये मदरबोर्ड है, ये ख़राब हो गया है, ये ऑन नहीं हो रहा, स्टैंड बाई रिलीज नहीं हो पा रहा है इसका। बहुत हमने प्रयास किया लेकिन बन नहीं पाया। तो यहाँ पे हम लगाएंगे ये यूनिवर्सल मदरबोर्ड। इसका हमने पैनल का पता कर लिया था, 5 वोल्ट का पैनल है ये इसमें जो लगा हुआ है। और सप्लाई जो कि सही है, इसी से मैंने ये 12 वोल्ट निकाल लिया है, इसी सप्लाई से। ये हमने कनेक्शन दे दिया 12 वोल्ट का यहाँ पे। ग्राउंड हो गया और प्लस 12 वोल्ट। बाकी स्पीकर कनेक्शन वगैरह सब यहीं से निकल जाएगा। लीड भी लगी हुई है इसमें जो है बेस, ये इसी में आ जाएगी। इसमें ये LVDS लगा था पहले का, अब इधर का तो सही है 5 पेयर का, लेकिन इधर का सिस्टम थोड़ा सा चेंज था कनेक्शन। तो ये नया मैंने LVDS लगाया है इसमें 5 पेयर का। अभी टीवी हमने टिका ली है दीवार में। ये कनेक्शन सब निकाल लिए थे इधर। ये स्पीकर का हो गया, LVDS, एक ही पैनल, IR, पावर देते हैं इसमें। ये भी है, लाल बत्ती जल गई। रिमोट से इसको ऑन करते हैं, ये ऑन हो गई। ये हो गया, बराबर काम कर रहा है। फिटिंग भी सब ठीक ठाक है। अभी इसमें देखते हैं आगे, वीडियो लगाता हूँ। लगा बेटा ऑडियो वीडियो। ये आ गया नो सिग्नल। ठीक है, पिक्चर भी सही है। कस्टमर ने बोला हुआ है, उसको मैंने रिमोट से मतलब नहीं है। वो बताया है कि तो हम स्विच दबाएं टीवी मेरी चालू हो जाए। तो इसको अपन सर्विस खोल के उसका सर्विस ये खोलते हैं। इनपुट, ये फोर्स 200 वाट, ये सर्विस खुल गई। सेटिंग अंदर की तो फिर चले जाएंगे जनरल फिटिंग में। जनरल फिटिंग ऊपर है, ही है। बाकी और भी सब है। जनरल फिटिंग में जाएंगे अपन, ये गए, ये आ जाएंगे अपन ये पावर ऑन मोड, यहाँ से अपन इसको ऑन कर देंगे। वापस लौट आएंगे मेनू दबा के। सेट अपना ओके हो गया है ये। तो इसके इंस्टॉलेशन करना है, जुगाड़ लगा के सब मदरबोर्ड वगैरह लगा देंगे।